easy go. एक्सेल मेरा गेम अटक रहा है बहुत, पिंग ज्यादा आ रहा है। हेलो, बोल रहे हैं रात को मेरा पिंग ज्यादा कैसे हो जाता है, मुझे समझ नहीं आता। नेट है अभी भी 300 MB बचा है। हाँ, बस रात को 200 पिंग चला जाता है। क्या? नहीं, गेट खुला है। जियो यार। सुबह में अच्छा चलता है। पिंग एकदम मस्त है। क्या बोल रहा है वो? बोल रहा है भाई Excellent क्यों work. चुतिया बना रहा है। अब भाई उसे कौन चुतिया बना रहा है ये समझ नहीं है। अब भाई जिसका सही से चलता है वो यही बोलता है कि मेरा सही से चलता है। I need a weapon. और भाई मेरा नहीं चल रहा था, हम इसमें हम उसको चुतिया बना रहे हैं। इधर है, मेरे पास गन नहीं है। Enemies ahead. ठीक है, इससे डालता हूँ। Form up on me. Marked a location. I got supplies. ठीक है, मेरा अभी भी पिंग सही Form नहीं हो up on रहा। me. कार्नाइटेड लेने में हम आगे हैं। अभी 150 पिंग आ रहा है। Enemies ahead. जो भी एनिमी है उसको मैं मारूंगा। I'm out. भाई मैं Need माइक ammo. ऑफ कर रहा हूँ, ठीक है। Form up on me. I got supplies.
Enemies ahead! Form up on me! Watch out! I got supplies! I need a scope! Form up on me! I need ammo! I need a scope. I need a scope. I got supplies. I'm out. Need ammo. Form up on me. Okay. Marked a location. Marked a location. Form up on me. I'm out. I'm out. Need ammo. Form up on me. I got supplies. I got supplies. Enemies ahead. Enemies ahead. I need a scope. Marked a location. Get in the car. I need a scope. I need a scope. नहीं है ना यार, कितनी बार बोलूं। भाई ऑफलाइन कहाँ गार्ड में बैठ जाता भाई मेरे। केतन भी आप भी गए क्या? तो जोन के अंदर चलाएगा ना, यहाँ चला दे। आजा जा जा, खुला आसमान में जा।
हाँ तो स्कोप है मेरे पास, तो होलो रेड डॉट भी नहीं है। चेक नहीं किया कहाँ पर है, बंदों की तलाश में घूम रहा था बस, कहीं ना कहीं कोई मिल जाए। लैग हो गई मेरी, वैसी वाली नीड लैग हो रही। Fall back to safe zone. तो मेरी लैग हो रही है, मेरी लैग हो रही है, बंदे हैं यहाँ पे। ओ भाई बंदे ने मार दिया, हैकर है, पक्का हैकर है, यही कहने वाला है ना। Fall back to safe zone. आ, Let's go. क्या गाड़ी लेके आऊं, वो तुम्हारा बंदा तो वो है। हेलो। 3 नंबर आ गया, चल पे। भाई वाईफाई ले लिया हूँ, अब सही से चल रहा है। अच्छा तो अब क्या? भाई 5 का एमओ चाहिए किसी को? भाई मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए। ले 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 ले। ड्रॉप का, ड्रॉप का, ड्रॉप का। धन्यवाद, गेट इन कर लो। लाइट जो लाइट ए भाई ए ए गुप्तना Enemies लाइट ahead. जलो ना लाइट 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 तो बंद This कर way to दे। the लाइट play जलो zone. 1 मिनट। लाइट जलाना है। On my way. Marked a हाँ location. चलो चेतन भैया के पास चलो। प्लेयर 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 प्लेयर। हाँ गोली क्यों मार रहे हो, चल रहे हैं ना। अरे रुको जरा, सब्र करो। एक नंबर को उठाओ भाई, पर 1 नंबर नहीं चलेगी नहीं मेरे भाई, क्या। उसे उसे हम नहीं उठाएंगे, वो यही रहेगा। दिमाग। चला चेतन भैया गाड़ी। फ्यूल नहीं है, फ्यूल नहीं है, फ्यूल कम है, फ्यूल कम है, फ्यूल कम है। अरे ब्रो अब Marked a क्या कर रहा है location. भाई, क्या कर रहा है भाई। बैंडेज इसको तो बैंडेज दिए, मेरे तो कोई सब वो नहीं है कि। हाँ दे रहे हो क्या चेतन भैया, दे रहे हो क्या बैंडेज। अब बाय कर रहे हो यार तो सामान गिरा के जाना। हाँ दे भाई, ऊपर आ रहा हूँ मैं। किसको पे किसी के पास चलो। भाई मेरे को हील चाहिए, मेरे पे हील नहीं है, बैंडेजेस भी नहीं है, तो अब क्या लूं, जोन में तो चल Fall ले back पहले। to safe zone. हाँ ये करी। हाँ बहुत तगड़ी फाइट ली हमने भाई, जल्दी जोन से निकाल यार, हील नहीं है। Fall back to safe zone. हाँ डायरेक्ट जोन में चलेंगे। Fall back हाँ to भाई safe हील दो, zone. हील दो भाई, रोकियो भाई, साइड में रोक ले। Fall back to safe zone. ये कम बंद आज संसार दिया भी, संसार दिया दे हील। हील दो, हील हील हील। Get in the car. ये देना था। अरे बैंड ले दे दे दो तीन तो चलता। हाँ चलो ना, ले ले भाई, मेरे से बैंडेज ले ले। तो कोई बात बैंडेज नहीं उठा, यार। बैंडेज उठा, गिरा दिया मैं। ये पहले लेने पहले आ गई है। Fall back to safe zone. हाँ ये भाई देख, हाँ भाई देख,
इस टीम का सबसे हाँ। गरीब बंदा मैं हूँ, मेरे पे ना कोई स्कोप है, बस 2 गन मारने के लिए और 100-200 गोलियां पास। प्ले, हाँ तो कैंप करेंगे या फिर प्ले चलाएंगे हैं? गाड़ी में उतना फ्यूल है ही नहीं यार, उस वाला पोजीशन चाहिए। सामने Enemies गाड़ी आ ahead! रहा है। Enemies ahead! गाड़ी गई चेतन भैया, बंदे हैं। हाँ हाँ। लैग तो मेरी भी हो रही है भाई, बंदे होंगे तो। भाई दिलों का नहीं हो रहा है। फ्यूल चला खत्म। चला। फ्यूल खत्म नहीं। मेरा पिंग हाई लैग, हो गया। अच्छा पिंग हाई हो गया। तब सही है। तब ये लेने। गाड़ी ले ले, ये गाड़ी ले ले। अरे मैं किस में बैठ गया यार। अरे ड्राइव करो, कोई और ड्राइव करो। अरे अरे क्या भाई, हो रहा है कुछ समझ नहीं यार। बंदे हो सकते हैं भैया, नहीं यार। आराम से चलना। ऐसे तो नहीं है हेडशॉट बंदे। लगता नहीं है, है। ऐसे तो हेडशॉट लगते ज्यादातर। हम करेंगे भाई क्या? डायरेक्ट चल रहा है। अरे भैया, स्कोप स्कोप कुछ नहीं है भैया, Excellent फायदा कुछ work! नहीं है। अरे फायदा कुछ नहीं Enemies है। ahead! डायरेक्ट मिलता है। मिलिट्री पे चलता है ना डायरेक्ट। मेरी भी हो रही है, मेरी भी हो रही है। हील व्हील कुछ नहीं है भैया। हाँ चलो, आ रहा हूँ आ रहा हूँ आ रहा हूँ आ रहा हूँ डायरेक्ट मिलिट्री आ पे रहा चल हूँ। रहा है। अब मेरा सही चल रहा है, उस ऐसा टाइम प्लेन आया ना ऐसा कुछ इसलिए नहीं लैग होता है करने भाई, लगा। ऐसा कुछ नहीं होता है। डायनामो की तरकीबें हमें मत सिखाओ। तो मेरा मेरा भी नहीं। तो भाई, भाई मेरी 100-120 चल रही है। हाँ तो तेरा सही चल रहा है इसका मतलब ये तो नहीं सबका सही चलेगा, जो इतना बड़ा बड़ा भाषण दे रहे थे उस टाइम से। तो भाई गेम तो वैसी चलेगी जैसे हाँ। Marked a चलनी है। location. कैसे भाई, सब जगह एक जैसा नेटवर्क नहीं रहता। ठीक है। तुमने अब तेरा सही चल रहा है इसका मतलब ये तो नहीं है हम तो लोग का भी सही सही तो सब चले। साथ बंदे हैं यहाँ पे। अब देखो लग रहा है तेरे को चुतिया बना रहा है, इसका मतलब ते है चुतिया, इसलिए तेरे को बना रहा है। क्या बोलूं, कुछ नहीं बोलना चाहता मैं। हाँ तो फिर मत बोलते, तो बोलने से मेरे को और गुस्सा आ रहा है तेरा बात सुन के। बस Form up on me! बता। भाई यहाँ अंदर ढुक अंदर ढुक। Help! Excellent work! बैरल मिल गई।
बंदा एक को। आई थिंक छत पे या नीचे एक बंदा है। हेलो, प्लेयर को छोड़ भाई, बंदा प्लेयर को छोड़, इधर आसपास बंदा है। Watch out! नीचे क्या करना है, नीचे चलना है क्या? नहीं, एक आगे से एक पीछे से और किया। हम लोग तो नीचे आ भी गए। हम भी नीचे ही हैं। मुझे लग रहा है छत पे है भाई, तो लोग नीचे नीचे बोल रहे हैं। MK है भाई इस पे। मैं बोला ना, मुझे कोई आइडिया नहीं है कहाँ। शायद से सामने से बिल्डिंग में फायरिंग हुई। बिल्डिंग नहीं, उधर पहाड़ पे चल रहा है। प्लेयर भाई तेरे को नहीं मिलेगा, टेंशन ना ले। क्या करेगा प्लेयर का, वैसे ही 10-15 अरे बंदे बंदा होते आ हैं। रहा है। सब मेरे साइड आ रहा है। छत पे छत पे। रिवाइव किसको छत चाहिए? पे 3 नंबर का है, छत पे ही है। छत पे है बे, छत पे। चल ना यार, तेरी तो सही चल रही, मेरे तो लैग हो गई सब भी। कहाँ पर है चेतन भैया? छत पे है, छत पे। छत पे है, नेड को अच्छा हूँ। छत पे सब नीचे भी आ गया। छत पे। Excellent work. Excellent work. जा भाई, अब प्लेयर लूट आराम से जल्दी। और क्या, सही कह रहा है भाई वो। प्लेयर नहीं लूटेगा लूट ले। यार। Fall back to safe zone. क्या करे मेरा आदत है। आदत नहीं है। लास्ट में भी स्नाइपिंग चलाएगा। पहले का तरह अब हम खेलने नहीं पा रहे। बैटरी के साफ हो गया मतलब वो यहाँ पे कैसे चढ़ते हैं? Watch out. Form up on me. दोनों को मैं बहुत डैमेज किया था, लेकिन सबको हेड में ही लगा था। मैं तो इसके पास बैठ जाते हैं, Marked a बड़ा location. आई नहीं कैंप के पास। बैठे बैठे सीन नहीं भाई, चलो जा, जाके एनिमी को मार। मुझे एक्शन देखना है, एक्शन। इन्हें स्ट्रीमिंग देखने, समझा दिया, स्ट्रीमिंग दिखाओ। एक्शन देखा, एक्शन।
ड्रॉप कर दिया था तेरे को, दूसरा कोई देगा ना फिर ये। Enemies ahead! अच्छा M2 पेटी बना दिया चल। Enemies ahead! Enemies ahead! चेतन क्या स्नैपिंग करता है। Marked a location. सही है। हम कब प्रो प्लेयर बनेंगे? मैं टीम के साथ रहो भैया। वो जोन के अंदर है सारे। नहीं हम तो भी जोन के अंदर है, अभी कुछ सही से बोल रहे हैं। आई थिंक वो 2 बंदे हैं ना, नॉक किए थे चेक मैंने, खत्म कर दिया। तो 2 बंदे बचे थे। तीन नंबर ऑफलाइन हो गया क्या? दो ही तो बंदे है भाई, ते लोग 2 बंदा से इतना डर का है, डायरेक्ट जाके मार दो। तो वीडियो बना रहा है। वीडियो हर समय वीडियो अबे हर समय थोड़ी चलती है वीडियो वीडियो। गुड्डू वाला सीन हो गया। Enemies ahead! इधर Form up on me! दोनों उधर ही है। अब चलो भैया कहाँ जा रहे हो बताओ। ऊपर दोनों ऊपर ऊपर में वो लोग का साइड ही चलो जाना है। जोन घर की तरफ बना है। कहाँ जा रहा है भाई, मरना है क्या? Watch out! इधर Enemies ahead! पेड़ के पास किस तो उस पे लगी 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 चेतन रिएक्टर लगी। अबे बैठ। ऊपर एक लेटा उस हुआ पर है, एक लेटा हुआ है उस पर स्नाइपर है यार। पेड़ के सामने। देख भाई ऊपर में लेटा है एक। अरे लेटा वाला को पहले मारना। लो दिखा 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 वो उड़ लेट के वाला भाग दिख गया। मर चेतन गया। अब कहाँ है? अब एक ही बचा, जल्दी चल जाओ भाई। चल चले। पत्थर वाला नॉक है आई Enemies थिंक ahead! सो।
मार मार मार। वो जोन से ही मर जाएगा लग रहा है यार, जोन से मत मर जाते लोग। वो जोन में नहीं है, मतलब जोन वो लोग जोन में ही है। Form up on me.